हेलो एवरीवन, आप लोग कैसे हैं? आपके इस वीडियो में स्वागत है। तो मान लीजिए आप एक यूट्यूबर हो, तो आपके लिए इस वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आप फेसबुक में कोई पेज बनाते हो, वहाँ पे कॉमेडी वीडियो, कोई चाहे प्रैंक वीडियो, कोई फनी वीडियो आप अपलोड करते हो। लेकिन जब इस वीडियो को आपको क्रिएट करना पड़ेगा, तो उस वीडियो में कुछ इफेक्ट, जो साउंड वाला इफेक्ट है कॉमेडी वाला, तो आपको यूज करना पड़ेगा, तो ताकि आपका वीडियो बहुत सुनने में अच्छा लगेगा, बहुत मजा भी आ सकता है। इस आप इस लुक को आपका वीडियो में ऐड करोगे। तो इस जो साउंड वाला इफेक्ट है मेरे पास 25 प्लस है। तो अभी इस फाइल को मैं शेयर कर दूंगा आपको। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अब इस फाइल को डाउनलोड करना चाहते हो तो मेरा जो वीडियो डिस्क्रिप्शन है वहाँ पे जाके आपका जो एक लिंक अभी डाल दूंगा, तो आप वहाँ पे जाके भी डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन उस जिप फाइल में अभी तक मैंने पासवर्ड सेट कर दिया। तो फ्रेंड, इस वीडियो को पूरा देखना, आपको पासवर्ड मिल जाएगा। तो भाई इस चैनल को प्लीज, आपको बहुत हेल्पफुल होने वाला है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि छोटा सा चैनल है, आपको सब्सक्राइब करोगे तो इस चैनल ग्रो भी हो सकता है। तो चलिए भाई, इस तो फिर मैं अभी मेरा जो मोबाइल स्क्रीन में आया हूँ, तो यहाँ पे मेरा 25 प्लस जो साउंड इफेक्ट है, थोड़ा सा अभी प्ले कर देता हूँ, तो आप सुन सकते हो। ये वाला लूप है, ये वाला भी एक लूप है। यह बहुत फनी वाला साउंड इफेक्ट है। आपका वीडियो में आप इस लूप को जब ऐड करोगे तो आपका वीडियो प्रोफेशनल होगा। तो थोड़ा सा अभी प्ले भी कर देता हूँ। तो ये लूप भी है एक अच्छा लूप है, तो कोई आदमी वीडियो में यूज करता है, आप भी पहले से देखते हो। तो ये भी एक इफेक्ट है। तो ये भी एक सैड इमोशनल इफेक्ट है। आप आपका जो कॉमेडी वीडियो में कोई भी आदमी यूज भी करता है। आप भी चाहो तो इस डाउन साउंड इफेक्ट को आप यूज भी कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। तो भाई वीडियो को अच्छा लगे तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। तो चलो, कोई मिलते हैं नया कई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय। वीडियो देखने के बाद जिस फ्रेंड मेरा इस वीडियो को अभी सब्सक्राइब कर दिया, तो आपके लिए मेरा बहुत हार्दिक धन्यवाद।